On 23/03/2023, a written FIR was received from Chief Manager SBI G Extension Naharlagun Branch that one Sri Tartajuk had come to their bank with a check allegedly issued from New Delhi Municipal Corporation and for a sum of rupees 9,78,45,868. So prior to encasing the check, upon a verification with the NDMC authorities, SBI New Delhi learned that the said check was a fake, leading to a registration of Naharlagun PS case number 3823 under section 120B 468 471 474 475 419 420 511 IPC. And the case was taken up for investigation. As the case was very sensitive and serious in nature, so a team of police officer was constituted, headed by Inspector Mindli Gai, OCPS Naharlagun, IO SI Sushant Saurabh Jha, SI Bobby Sumyan, Constable Sanu Raj, and they investigate the this case very efficiently under the close supervision and guidance of learned ASP Capital and SP Capital. During the course of investigation, it was revealed that a group of persons from ICR got in touch with the habitual fraud gang operating out of the Nepal and heads of conspiracy to cheat the public banks prudently through the check, paid check. And one Sri Tartajuk, along with Jampa Kenram, Sange Dakpa, Dan Bahadur Lama, they received check from Kishore Tamang, who run a car wash at Ithanagar. The party then prepared forged letter of EENDMC to Chief Manager SBI, directing him to release the said check. They prepared the letter by downloading NDMC logos and details of the officer from NDMC websites. Then they submitted the check to SBI. The plan was that once the check is encased, half of the money will be taken by Kishore Tamang while the rest will be distributed within the group of persons in ICR. Accordingly, through the effort of the investigating teams, Tartajuk, Jampa Kenram, Sange Dakpa, Dan Bahadur Lama and Kishore Tamang were arrested from various locations in the state. Kishore Tamang then revealed that he got in touch with one Sri Anil Singh at Balibara a few months ago, who introduced him to fraud check crime. Kishore Tamang agreed to encase the check in Arunachal Pradesh. Accordingly, in second week of March, Kishore Tamang along with Anil Singh Chauhan and his accomplice Suresh Kumar left for Nepal to meet the kingpin of the entire racket, one Sri Ganga Badre. Ganga gave them the said check for rupees 9,78,45,868 with an understanding that half the case amount will be given to them and other half will be kept by the party in casing the check. After coming to Ithanagar on 16/3/2023, Kishore Tamang got in touch with old friends Dal Bahadur Lama, who got in in touch with Sange Dakpa, who then led him to Jampa Kenram and finally to Tartajuk. Now, police have arrested Anil Singh, Suresh Kumar, the person who prepared the check, namely Abhimanyu Chauhan. Reports are on to locate the Nepal-based kingpin Ganga Elias Bhandari and cause his arrest, bringing the investigation of the case to the closure. Now, police team have also recovered 4 seal of EENDMC and other incriminating documents establishing the story of prosecutions. So let me introduce you the profile of arrested accused. Pele Jampa Kenra, original resident Lumla Tawang, lives at Division 4 Ithanagar. He is a businessman by profession. And another is Sange Dakpa, original resident of Muktu Tawang, runs a garment shop of Leji Complex Naharlagun and close associate of Jampa Kenram. Another is Tartajuk,
original resident of Niapin, Kurungkumen. He is a proprietor of TL Enterprises. Dan Bahadur Lama, he is a petty contractor and did contractual work for Patel Engineering in Kimin. Lives in Balakpung, Assam site. He is an associate of Sangye Dakpa. Or Kishore Tamang runs a garage car wash at Awatani Colony, Itanagar. He has been living in Arunachal since past 40 years. His permanent address is at Balipara, Assam. He is the main link between fraud gang led by Anil Chauhan and a party from our state. He brought the check from Ganga in Nepal with Anil and Suresh. And another is Suresh Kumar alias Raju, original resident of Aligarh, Uttar Pradesh, lives currently with Anil Chauhan, has a multiple case of car theft against him at various police station in New Delhi. Another is Abhimanyu Singh of alias Abhimanyu Chauhan. He is an original resident of Balia, Uttar Pradesh and previously stayed at Lamding, Assam. He is an associate of Ganga alias Bandari of Nepal and has a root in Nepal as well. He is a person who created the paid check and is involved in multiple such rackets all over the country. He was arrested in connection with Jamuna Mukh police station in Hojai district, Assam in terror related charges. And the last one is Mr. Anil Kumar Singh, alias Anil Kumar Chauhan. He is a native of Punjab and has changed address from Haryana, New Delhi, Nepal and Assam, as he is a habitual cheater, and once he dumps the money from the person, he used to change his address. Presently residing at Tezpur, he has a 3 cases at Dispur police station and 1 at Andhra for cheating duties. तो ये है ये जो अरेस्टेड एक्यूज का प्रोफाइल एंड नाउ वी आर ओपन टू एनी काइंड ऑफ क्वेरीज फ्रॉम योर साइड. चैलेंजेस क्या क्या रहा होगा इस केस में? इस केस में चैलेंजेस ये था कि जितने भी एक्यूज है सब मैक्सिमम जो किंग पिन है वो बाहर के थे, आसाम साइड का रेसिडेंट था और नेपाल के थे, तो उन लोग को पकड़ना थोड़ा बहुत मुश्किल था, लेकिन टीम ने मेहनत किया और एक तरीका से जाल बिछा के उनको ट्रैप करके पकड़ा. ये बहुत बड़ा चैलेंज था और ये ऐसा कोई इनकेस करने चेक लेके इनकेस करने का केसेस, ये जो नेटवर्क है वो बहुत सारा स्टेट में, इंडिया का बहुत सारा स्टेट में वो चल रहा है और इसका सेंटर जो नेपाल से है. तो हम लोग का मेन ब्रीफिंग करने का ये था कि सभी जो बैंकर्स है, जो पब्लिक है, दे शुड बी अवेयर एंड अलर्ट दैट सच टाइप ऑफ गैंग इज ऑपरेटिंग इन द कंट्री. ये गैंग ने सर हम लोग का यहाँ में स्टेट में कुछ ऑपरेशन किया था? ये बड़ा अमाउंट में ये फर्स्ट टाइम है और ये बड़ा अमाउंट ट्राई किया बोल के आई थिंक इसलिए केस भी सीरियस है. किस प्रकार का पनिशमेंट है? पनिशमेंट तो वो सेवन इयर्स में अब हो गया जो भी ऑफेंस है, क्योंकि फॉर्जरी और चीटिंग ये है और क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है इसमें 120 भी. कुछ असल उन लोग से कुछ सीज किया आप लोग ने? हाँ, उन लोग से एनडीएमसी का जो पैक सील है, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर एनडीएमसी का जो पैक सील है और जो पैक चेक है जो उन लोग ने बना के बैंक में दिया था, तो वो सभी सील थोड़ा सा इसमें ऐड कर देगा जी सबका सर. सील भी उन लोग यहाँ का लोकल कोई प्रेस में बनाया था, एनडीएमसी न्यू दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का जो सील होता है एग्जीक्यूटिव इंजीनियर का, तो वो सील भी हम लोग वन ऑफ द एक्यूज जंपा के अंदर सर सीज किया. उसका बाद वो लोग लेटर भी जो चेक भेजते समय कंसर्न अथॉरिटी जो है बैंक को लिखता है कि इसको ऐसे भी पेमेंट कर दो बोलके, वो लेटर भी मिस्टर इंजीनियरिंग तनवर जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर एनडीएमसी का, उसका नाम से भी जंपा केंद्रा ने कुछ साइन किया और उसका जो कॉपी जो है उसका पेन ड्राइव में था और हार्ड कॉपी भी उसका लैपटॉप पिन में था, वो भी हम लोग सीज किए. मोर ओवर जंपा केंद्रा ने अपना नंबर को
जो लेटर ऑफ जो ये था, हाँ, न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का ऑफिशियल लेटर का नीचे में अपना नंबर दिया था, तो इंजीनियरिंग टर्नओवर का नीचे में, तो अपना नंबर वो दिया था कि बाई चांस बैंक से कॉल आने से वो कंफर्म करने की, हाँ उसको पास कर दो, और वो ट्रू कॉलर में अपना नाम को अपना नंबर को इंजीनियरिंग टर्नओवर बोल के सेव करके रखा था, बाई चांस कोई चेक करने से भी निकल लेंगे। असम में वो लोग ने ट्राई किया, अरुणाचल में ये फर्स्ट अटेम्प्ट है। सर ये जो इसी टाइप का जो केसेस है, फर्स्ट टाइम हम लोग स्टेट में देखा है, पहले तो बाहर स्टेट में देखा था, तो आप लोग के लिए कैपिटल पुलिस के लिए अभी शायद लोकल पीपल भी क्योंकि एंगेज है इसमें, तो आप लोग के लिए कैसे मुश्किल को सामना करना पड़ेगा और आप लोग कैसे तैयार है इसको? इसलिए हम लोग जो ब्रीफिंग कर रहा है और हम लोग ये आपका मीडियम से हम लोग अवेयरनेस क्रिएट करना चाह रहा है कि आप लोग अलर्ट रहिए कि ये सब गैंग भी ऑपरेट कर रहा है, कोई बिना पूछताछ किए बिना अच्छा से जानकारी लिए कोई भी चेक ना ले, और चेक लेने से इसका बैकग्राउंड अच्छा से चेक कीजिए, क्योंकि अभी पेक चेक का भी जो जैसे हम लोग ने बंदा पोर किया है तो इसका भी गैंग ऑपरेट हो रहा है, और इसका स्पेशली जो किंग पिन है जो नेपाल साइड का, अभी हम लोग को पता चला है कि वहाँ का है, तो और चेक भी देखने में हूबहू एकदम जो एग्जैक्ट है, इसमें कोई आप एक्सपर्ट नहीं होने से फर्क नहीं कर पाएगा कि ये डुप्लीकेट चेक है या फेक चेक है, ये ओरिजिनल ही ये चेक है, तो इसे अमाउंट को वो लोग ने बहुत अच्छा से मैनिपुलेट करता है ये। सर जितने भी लोग पकड़े गए हैं उनका प्रीवियस क्रिमिनल रिकॉर्ड, हाँ उसका काफ़ी क्रिमिनल रिकॉर्ड वाला है, जिसे आपको पहले बताया अनिल कुमार का 3 केस है दिसपुर पुलिस स्टेशन में, और एक कार टेप का मल्टीपल केस रजिस्टर्ड है, तो ऐसे करके जो एक्यूज लोग हैं तो दे आर नॉट क्लीन, दे आर नॉट फ्रॉम क्लीन बैकग्राउंड। हम लोग का स्टेट का जो पकड़ा गया था उन लोग का भी कुछ क्रिमिनल बैकग्राउंड, हम लोग का स्टेट का जो केनरब साहब है, दाकपा है, तजुक है, तो इसका अभी कोई ऐसा क्रिमिनल रिपोर्ट पर नहीं पाया है। अब ये इसमें हम लोग यही बोल सकते हैं कि हम लोग सारा पुलिस स्टेशन ऑल इंडिया स्पेशली इन आवर स्टेट वी हैव सेंड डब्ल्यूटी मैसेज कि उनका बैकग्राउंड को चेक करके बता दोगे, और जैसे जैसे कवर आएगा तो वो हम लोग जैसे कोर्ट को बताएगा कि इसका पहले भी ऐसे सर ये केस में पर्टिकुलरली एनडीएमसी का नाम यूज हुआ है, तो उन लोग का कुछ आदमी ऐसे कुछ इन्वॉल्व नहीं है? नहीं ऐसे कोई इन्वॉल्व नहीं है, वो लोग को का लोगोस को इंटरनेट से डाउनलोड किया, ई का जो सील को उन लोग ने यहाँ पे एक बनवाया, और नाम वगैरह वो डिटेल वो लोग ने नेट से चेक करके वेबसाइट से चेक करके रखा था, जैसे उसी साहब ने बताया अपना इवन नंबर में भी क्यू कॉलर में भी वो लोग का नाम यूज़ किया है। तो ये जो भी बनाया है तो यहाँ में जो उन लोग प्रेस ये केंद्र जो है खुद भी एक प्रेस चलाता है, जैसे बताया प्रिंटिंग प्रेस, उसने बोला है कि मेरा प्रिंटिंग प्रेस थोड़ा सा खराब है थोड़ा बना दो, इस ढंग से वो जान पहचान का फायदा उठाया। मैं भी सर आने वाले वक्त में ऐसा और भी प्रिंटिंग प्रेस वाला या जो एक्सपर्टीज है ट्राई कर सकते हैं चीज को लेकर, तो इसको आप लोग कैसे करके? क्रिमिनल माइंड का तो कोई लिमिटेशन नहीं है, क्राइम तो बढ़ेगा लेकिन हम लोग का काम ही कोशिश करते रहना है, हम लोग पुलिस से काम कर रहे हैं, आप लोग फ्रेश मीडिया के माध्यम से अवेयरनेस करना है पब्लिक को ना, खासतौर से मार्च एंडिंग का समय में इस तरह का कोशिश बहुत होगा। और जो भी इलीगल स्टैम्प वगैरह या पेपर जो भी करता है तो वो 100 लोग से हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप अलर्ट रहिए, हम लोग पकड़ेंगे, अगर इलीगल एक्टिविटीज़ करेंगे तो हम लोग छोड़ेंगे तो नहीं है, हम लोग जरूर पकड़ेंगे और आज नहीं तो कल पकड़ेंगे। नेपाल में है बोला है आप लोगों ने किंग पिन, तो आप लोग नेपाल का जो पुलिस है उन लोग के साथ आप लोग कम्युनिकेट करेंगे ताकि जो मेन बॉस है उसे पकड़ें? वी आर मेकिंग एफर्ट ऑन दैट लाइन, तो हम लोग जरूरत होने से टीम भी नेपाल के लिए रवाना होंगे, लेकिन एज पर नाउ हम लोग 8 लोग ऑलमोस्ट 99% जो इन्वॉल्व है उनको पकड़ चुका है, तो जो एक नेपाल का किंग पिन बता रहा है उनको हम लोग ट्रेस आउट करने के लिए हम लोग अपना काम कर रहे हैं। इस जो इंफॉर्मेशन में जो एक्यूज ने बताया नेपाल में जो बेटा है बोल के
और उसको ऊपर में हम लोग फाइनल कंफर्मेशन भी कर रहे हैं whether it's fact और उन लोग कोई और एक्सक्यूज बना रहे हैं खुद का बर्डन को शिफ्ट करने के लिए, उसको भी वेरीफाई करने करके हम लोग आगे मूव करें। पर ये केस को तब तो सॉल्व हो गया, हम गिन सकते हैं ना इसको? हो सकता है। As of now it's work out. एक पर्सन अरेस्टेड, केस ऑलमोस्ट सॉल्व है। एंड मे बी लाइक ऐसा अभी नया नया क्या तीन अलग अलग केस पकड़े बड़ा से बड़ा एंड केस भी नया नया आप लोगों को मिल रहा है तो काफ़ी चैलेंजिंग रहेगा आगे में भी। तो आप लोग तीन कुछ एक्सपर्टीज या किस तरह से रेडी है आगे आने वाले वक्त के लिए? कैपिटल पुलिस हमेशा प्रोएक्टिव काम करता है और अपना तरफ से जो एफर्ट लगाना है हम लोग लगा रहे हैं। आप लोग कुछ मीडिया लोग देख रहा होगा, पब्लिक भी पता है। तो लास्ट 2-3 ईयर्स में हम लोग ने जितने ड्रग्स में काम किया, जितने ट्रैफिक में काम किया, तो अभी जितने भी या ATM का रॉबरीज से लेके आपका मर्डर केस तक, तो सभी जितने भी केसेस हैं तो उस पर हम लोग प्रोएक्टिवली काम कर रहा है। और जैसे जैसे MO चेंज होता है, जो क्रिमिनल लोग का काम करने का तरीका चेंज होता है, हम लोग भी अपना उसी तरीका से अपना काम करने का तरीका चेंज करता है। तो उस तरीका से हम लोग किसी को अभी तक बख्शा नहीं है और कोई केस ऐसा नहीं है कि हम लोग ने वर्कआउट नहीं किया। रॉबरी की बात करेंगे तो कुछ महीना पहले यहाँ नारायण के केस में ATM में बहुत हैवी अमाउंट का रॉबरी हुआ था, जो तो आई थिंक वो केस अधूरा रह गया। तो उसका कोई अब क्योंकि इस कमिंग वाला तो सॉल्व कर दिया आप लोगों ने। मैडम वो केस जो अधूरा नहीं है, वो केस वर्कआउट करके चार्जशीट कर चुका है। हम लोग जितने एक्यूज था उनको पकड़ चुका है और हम लोग ने आप लोग को भी ब्रीफिंग भी आई थिंक हम लोग ने दिया है। सर लास्ट क्वेश्चन, ये आपने बोला कि वी हैव टू ऑलवेज स्टे अवेयर कि फैक्ट चेक जो है नया आ रहा है अरुणाचल ईटानगर में, तो जो व्यूअर्स जो कॉमन पीपल देख रहे हैं जो व्हाट क्या क्या चीज से दे शुड स्टे अवेयर, कुछ साइंस होता है या फैक्ट चेक का? साइन सिग्नेचर और चेक से आपको पता नहीं चलेगा, आपको बैकग्राउंड चेक करना होगा कि सच में काम हुआ कि नहीं, वो चेक रिलेटेड काम हुआ है कि नहीं और ऑफिसर किसने इशू किया। और तो वो है क्योंकि वही जो साइन है ओरिजिनल रहता है और आपका चेक भी ओरिजिनल ही रहता है, बस उसका काम अमाउंट जो फिलअप किया है वो अपना मन बताओ। जैसे इसमें 9 करोड़ 50 लाख अबोव का चेक दिया है तो वो काम इतना काम हुआ कि नहीं, तो चेक सच में वैलिड है कि नहीं, वो चेक करना है। इसमें हम थोड़ा सा एक पॉइंट ऐड करेगा, हमारा जो बैंक है खासतौर से SBI नाहरलगुन का चीफ मैनेजर बहुत अच्छा काम किया और बहुत अलर्ट है। और सब पब्लिक को भी आप लोगों के माध्यम से अपनों ये बताना और अपील करना चाहेगा कि किसी का चेक को ऐसे कोई नहीं निकल सकता है, क्योंकि अभी यहाँ में वन ऑफ द एक्यूज ट्राई किया है कि अपना नंबर डाल के वो कन्फर्मेशन कॉल करेगा, लेकिन उनको शायद ये भूल गया कि जिस अकाउंट का ये बैंक में अकाउंट होता है उसमें ऑलरेडी उसमें बैंक आपको नंबर पूछने का जरूरी नहीं है, वो पता है उसमें कौन सा नंबर में मैसेज जाता है, तो आपका दिया वाला भी नंबर में कॉल नहीं करेगा ना, वो तो अपना सिस्टम में जो ऐड किया हुआ है मैसेज अलर्ट के लिए वहाँ कॉल करेगा ना, वो तो ओरिजिनल भी जाएगा। तो 30,000 भी किसी का नहीं खा सकता है, मतलब बेकार में आजकल तो बेकार में क्राइम ही करेगा उसका चलते। नहीं नहीं, सब लोग यही अरेस्ट है कि वो यहाँ है, उन लोग अटेम्प्ट जो यहाँ किया है सीन नाहरलगुन में बनाया है तो क्राइम नाहरलगुन में हुआ है और चेक को एनकेस करने नाहरलगुन जो ब्रांच में आया है, कहीं से भी हम लोग पकड़ के ला सकते हैं वो तो अलग बात है, लेकिन केस यही का है, केस रजिस्टर है। पब्लिक मैसेज और अवेयरनेस एक दे दीजिए। अभी पब्लिक से और बैंकर से यही अपील करेंगे कि वो लोग अलर्ट रहे, अवेयर रहे, और ऐसा कोई अगर भनक सस्पिशन वाला चेक मिलता है तो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट करें ताकि हम लोग उस पर कार्रवाई करें और जो भी ये धंधा कर रहा है उस पर हम लोग लगाम लगाएं। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू फॉर कमिंग।